Sandeep Academy, India's top coaching institution for civil services preparation. Join us online to get most enriching experience from best faculty with excellent notes and specially designed courses. To join the batch, download Sandeep IAS Academy app from Google Play Store. For more information, contact 9511-280-465. Now, next news is deconstructing declaration of carbon neutrality. So here, this entire editorial based on carbon neutrality wala part, and here you can say temperature goals that have been discussed in say energy and climate intelligence unit, current pledges fall short. Yani ki criticism kiya gaya emission in the west, and India has no carbon debt. So basically it is all about the carbon neutrality, and we'll discuss it in thorough. So here I gave you what is carbon neutrality first of all, right? Carbon neutrality kya hota hai, isko pehle samajh lete hai. So yahan carbon neutrality means having a balance between emitting carbon, and absorbing carbon. यानी कि आप जितना emission कर रहे हो उतना ही absorption का आपके पास mechanism है या नहीं. This is known as carbon neutrality, right? From atmosphere in carbon sinks. Carbon sinks means what? कि आप plantation कर रहे हो, tree plantation कर रहे हो in surplus, and then if you emit the carbon, then that forest or the dense forest will absorb the emission that is done by people, right? Removing carbon dioxide from the atmosphere and then storing it is known as carbon sequestration. You must have read this word in your preparation, carbon sequestration, right? And this is carbon sequestration. This is important one for your exam. So this entire editorial is related to your ecology and environment, right? Here while discussing this, the author focused that ki whatever we have committed earlier in your say EU wala meeting, that is European Union wala meeting or Paris Agreement wala meeting, but nobody is working accordingly. Since yesterday we were watching the editorials in the Hindu on ecology and environment, right? So this is very important issue. And then in order to achieve net zero emission, all worldwide greenhouse gas emissions will have to be counterbalanced by carbon sequestration. So yahan pe ye bataya gaya hai ki agar aapko carbon sequestration karna hai to kya karna hoga. Just only one country cannot do the things, because carbon emission can affect entire world, right? You cannot stop, or you cannot stop the flow of air or winds or even water also, right? So here you can say the counterbalance is required, and counterbalance ke liye fir pure vishw ne saath mein aana zaruri hai, ye yahan pe bataya gaya. Then carbon sink is any system that absorb more carbon it emits, okay? The main natural carbon sinks are soil, forest and oceans, okay? So इस एक लाइन को याद रखिए, यूपीएससी में इस तरीके से स्टेटमेंट असर्शन वाले जो क्वेश्चन होते हैं ना, इसमें ये पूछा जा सकता है, ओके? दिस इज द लाइन दैट द मेन नेचुरल कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन वाला जो से टूल से वो कौन है, लैंड है, फॉरेस्ट है, या सॉइल, फॉरेस्ट एंड ओशंस, राइट? सो इसे अच्छे से देख लीजिए, दिस इज वेरी important, okay? Then here you can go ahead that according to estimators, natural sink remove between 9.5 to 11 GT of carbon dioxide per year, right? And here annual global carbon dioxide emission reach 38.0 GT in 2019, okay? So this is what related to your कार्बन न्यूट्रैलिटी से रिलेटेड जो डिस्कशन किया गया है, उसका डेटा आपको यहाँ पे दिया, जो कि आपके कंटेंट में काम आएगा व्हाइल राइटिंग योर आंसर्स, राइट? अगेन हियर यू कैन सी टू डेट नो आर्टिफिशियल कार्बन सिंक्स आर एबल टू रिमूव कार्बन फ्रॉम
द एटमोस्फियर ऑन द नेसेसरी स्केल टू फाइट ग्लोबल वार्मिंग. ओके एंड हियर द कार्बन स्टोर्ड इन नेचुरल थिंग्स सच एज फॉरेस्ट इज रिलीज इन टू एटमोस्फियर थ्रू फॉरेस्ट फायर्स चेंजेस इन लैंड यूज और लॉगिंग. You must have experienced the forest fires or you must have experienced the tsunami and volcanoes and what not is going on nowadays, and this is known as natural disasters, right? So whatever we are sinking, whatever we are sequestration, rather whatever we are doing or whatever we are investing while sequestration of carbon that emit due to forest fire, that release in atmosphere through forest fires, right? Now this is why it is essential to reduce carbon emission in order to reach climate neutrality. So हमें carbon sequestration तो करना ही है, but इसके साथ ही हमें carbon emission पे भी अपनी पकड़ बनानी होगी, यानी कि control करना होगा, neutral करना होगा इसे. और इसी वजह से आप renewable energy के बारे में बात कर रहे हो, है ना. इसके साथ here कार्बन ऑफसेटिंग, व्हाट डू यू मीन बाय कार्बन ऑफसेटिंग. सो यहां पे ये बताया गया है कि अनदर वे टू रिड्यूस एमिशन टू परस्यू कार्बन न्यूट्रलिटी इज टू ऑफसेट एमिशन मेड इन वन सेक्टर बाय रिड्यूसिंग देम समवेयर एल्स, राइट. दिस कैन बी डन थ्रू इन्वेस्टमेंट इन रिन्यूएबल एनर्जी, दैट इज इंसेंटिव ऑन सोलार एनर्जी, यू हैव जस्ट सीन, राइट. एंड हियर यू कैन से थ्रू इन्वेस्टमेंट इन रिन्यूएबल एनर्जी, एनर्जी एफिशिएंसी और अदर क्लीन low carbon technologies, right? Then European Union's emission trading system is an example of carbon offsetting system. So in your exam or while preparing for your exam, you should know this terminology. What is carbon sequestration? What is carbon neutrality? What is carbon offset? And that is why we covered this editorial. Now climate change is already affecting the entire world with extreme weather conditions such as drought, heat waves or heavy rain, floods and landslides becoming more frequent, right, including in Europe. Other consequences of the rapidly changing climate includes rising sea levels, ocean acidification, along with loss of biodiversity. In order to limit global warming to 1.5 degree Celsius, the threshold, the Intergovernmental Panel for Climate Change, that is IPCC, suggests the safe environment, or you can say the safe carbon neutrality by mid 21st century. Okay, so point is ki 2050 tak hame carbon neutrality ko achieve karna hai. This question was asked in your UPSC ka exam in prelims, this one. The 1.5 degree Celsius wala, hai na? This was asked in your prelims ka exam in 2013-14 wala paper. So this kind of data is very very important while preparation, right? Next is in December 2019 the European Commission presented the European Green Deal. Now your homework is, what is European Green Deal? क्या है European Green Deal? इसको ढूंढने की कोशिश करिए. According to this, it aims to make Europe climate neutral by 2050. I told you in the mid of 21st century, that is 2050, right? Again, this target will be reached through the European climate law that sets climate neutrality into binding European Union legislation. Okay, so this is what entire editorial's crux or the gist of editorial on carbon neutrality. Basically it was given in editorial that critics ki humne jo jo socha wo hum kar nahi pa rahe hai aur koi ek desh is pe kaam nahi kar sakta hai. So this was given in your editorial, right? The next news, that is very important news according to me, and the news is abortion is women's right to decide. Okay, let us see who is the writer is Colin Gonsalves and Sneha Mukherjee, ma'am. They wrote this editorial, or isme is pure editorial ki theme ye hai ki women shall be independent to take her own decision about abortion, and even right to privacy become the fundamental right. और इसके बारे में जो ब्रिटिशों के समय पे कानून बने थे वो इस वजह से बने थे क्योंकि
उस वक्त मैकेनिज्म डेवलप नहीं था, मेडिकल टेक्नोलॉजी उतनी डेवलप नहीं थी, और इसकी वजह से अब जो अमेंडमेंट किए जा रहे हैं दैट शैल बी कंसिडर और दैट शैल बी टेकन इन टू कंसिडरेशन अकॉर्डिंग टू द डेवलपमेंट इन साइंस एंड टेक्नोलॉजी. इसमें यह बताया गया है कि ये जो 20 to 24 weeks का टाइम दिया गया है, सी यहाँ पे इस पूरे एडिटोरियल में जो इम्पोर्टेंट है वो ये है कि जो वीक्स बढ़ाए गए हैं अबाउट अबॉर्शन, इसकी 24 वीक्स ही क्यों बढ़ाए गए हैं या इसे 20 से बढ़ाकर 24 वीक करने की क्या ज़रूरत थी, क्योंकि इवन फुल टर्म अबॉर्शन कैन बी पॉसिबल इन द मेडिकल साइंस टूडे. सो बेसिकली दिस एडिटोरियल इज अ क्रिटिक ऑफ द अमेंडमेंट एक्ट दैट हैज बीन डन इन 2021. ओके, सी हियर, आई शो यू द मेडिकल टर्मिनेशन अमेंडमेंट एक्ट. द मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी अमेंडमेंट एक्ट 2021 फेल्स मिजरेबली ऑन द मेन काउंट वाइल इंट्रोड्यूसिंग फ्यू कोलेटरल प्रोग्रेसिव मेजर्स. ये है इसका पूरा थीम. ओके, सो बेसिकली राइटर का कहना यह है कि इस अमेंडमेंट से भी हमें उतनी खुशी नहीं हुई या वो हम अचीव नहीं कर पाए जो हमें करना चाहिए था. अब इसका जो जीस्ट है वो मैं आपको बता देती हूँ. सी इन दिस इट हैज बीन सेड दैट कि सेंट्रल गवर्नमेंट्स अमेंडमेंट टू अबॉर्शन लॉज आर नॉट ओनली रिस्ट्रेंस द प्रैक्टिसेस बट ऑल्सो इट फोकस ऑन द ट्रेडिशनल व्यू ऑफ वीमेन. राइट, कि वीमेन कैनॉट थिंक इंडिपेंडेंटली अबाउट हर ओन बॉडी. इनका कहना यह है कि इफ वीमेन इज प्रेग्नेंट देन शी शैल टेक द डिसीजन अबाउट अबॉर्शन, नोबडी शैल इंटरफेयर इन हर डिसीजन. राइट, आफ्टर दैट इट हैज बीन सेड कि आफ्टर मच स्टोन वॉलिंग. मच स्टोन वॉलिंग का मतलब यह है कि द मेडिकल टर्मिनेशन एंड प्रेगनेंसी एक्ट 1971 हैव बीन कंसिडर्ड प्रोग्रेसिव. राइट, 1971 के एक्ट को हमने प्रोग्रेसिव माना था, जबकि आपने ये कहा था कि जब बच्चे की या माँ की जान को खतरा हो या फिर किसी तरीके से कॉम्प्लिकेशंस आ गए हो और इसकी वजह से अगर आप मेडिकल टर्मिनेशन करते हो तो आपको इसको अलाउ कर देना चाहिए. लेकिन अब यहाँ फिर आते आते हम यहाँ आए कि हमने दिस 1971 का एक्ट वॉज बेस्ड ऑन द रिपोर्ट ऑफ शांतिलाल शाह कमिटी. सी हियर, दिस इज अ कमिटी दैट हैज बीन गिवन. द रिपोर्ट वॉज बेस्ड ऑन शांतिलाल शाह कमिटी. ओके, टू स्टडी द क्वेश्चन ऑफ लेजिस्लेशन ऑफ अबोर्शन इन 1967 विच वॉज सेट आउट द लिमिटेशंस ऑफ टेक्नोलॉजी विच मेड इट हजार्डस फॉर वीमेन टू हैव अबॉर्शंस डन आफ्टर 20 वीक. ओके, अब यहाँ पे ये बताया गया कि 1971 में जो हमारी टेक्नोलॉजीज थी, नो डाउट इट देवर बैकवर्ड, बट अब हम जब 2021 में आ चुके हैं द टेक्नोलॉजीज आर मोर एडवांस, अब कम से कम इस तरीके की से लिमिटेशंस नहीं होनी चाहिए. राइट, नाउ हियर इफ यू कम द आफ्टर इफेक्ट. सी इट सेड कि द सेंट्रल गवर्नमेंट हैज बीन क्रिमिनली नेग्लिजेंट इन अलाउिंग द लॉ टू स्टैंड एज इट हैज फॉर लाइव 5 decades. राइट, इन्होंने ये कहा है कि गवर्नमेंट आज भी, ये मैं नहीं कह रही हूँ, ये यहाँ पे ये दो राइटर्स कह रहे हैं कि इनका कहना है कि आज भी गवर्नमेंट वीमेन को इग्नोर करती है, उनके बातों पे ध्यान नहीं देती है, उनके अधिकारों की बात नहीं करती है, उनको इग्नोर किया जाता है और आज भी हम ट्रेडिशनल प्रैक्टिसेस को ही फॉलो कर रहे हैं. अब यहाँ ये जो बताया गया है कि द मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी एक्ट और अमेंडमेंट एक्ट 2021, ये जो बताया गया है इसमें ये कहा गया है कि फाइन, एक बात अच्छी की है कि 20 वीक से 24 वीक्स तक के ये ड्यूरेशन बढ़ाया गया है, लेकिन ऑथर क्वेश्चन द अमेंडमेंट दैट वाई 24 वीक्स, वाई देर इज सच लिमिट. अगर द प्रेगनेंसी अकर्ड आउट ऑफ सम रेप और अनवॉन्टेड प्रेगनेंसी अकर्ड देन वॉट शेल बी डन, और इवन द मेडिकल बोर्ड्स आर ऑब्स्टिकल इन दिस अमेंडमेंट. इट हैज बीन सेड दैट अलॉन्ग विथ योर गायनोकोलॉजिस्ट द मेडिकल बोर्ड नीड टू अप्रूव योर टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी. राइट, नाउ इतने सारे मेडिकल बोर्ड हम एस्टेब्लिश कर सकते हैं क्या, और अगर किए भी तो क्या ये ठीक तरीके से काम करेंगे? सो बेसिकली ये जो प्रोसीजर है ये काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा और इसकी वजह से जो वुमेन है उसकी जो डिज़ायर है उसको ना इम्पॉर्टेंस देते हुए हम उसके साथ से ज्यादती कर रहे हैं. ये है इस पूरे एडिटोरियल का थीम. ओके, इफ़ यू विल रीड द एडिटोरियल दिस विल बी वेरी हेल्पफुल फॉर यू.
इवन सम केसेस आर डिसाइडेड हियर. सी द डिसीजन ऑफ इट हैज बीन गिवन हियर, द डिसीजन ऑफ द बॉम्बे हाईकोर्ट इन निकिता मेहता वर्सेस स्टेट ऑफ महाराष्ट्र सेइंग दैट इट इज नॉट ओपन फॉर द कोर्ट्स टू डबल गेस द स्टेचुटरी रिस्ट्रिक्शन स्पार्क द डिबेट अराउंड द राइट ऑफ एबॉर्शन इन इंडिया. अब यहाँ पे ये बताया गया है कि वर्ल्ड वाइड इट हैज बीन एक्सेप्टेड दैट वेदर टू टर्मिनेट द प्रेगनेंसी और नॉट इज द क्वेश्चन ऑफ वेमेन हर सेल्फ. नो बडी विल इंटरफेयर इन दैट. देन वाई इंडिया लैकिंग द से इक्वालिटी ऑफ वेमेन ऑन द ग्राउंड ऑफ टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी. दिस इज वॉट द थीम ऑफ दिस एडिटोरियल. ओके, देन द नेक्स्ट वन इज लोक अदालत स्पीड ओवरराइड क्वालिटी. सी हियर इन दिस इट हैज बीन गिवन दैट. पहली बात तो ये कि व्हाई दिस एडिटोरियल कम इन टू डिस्कशन, बिकॉज ऑन 10th अप्रैल आर लोक अदालत विल बी स्टार्टेड वर्किंग एंड दैट इज व्हाई ऑन 8th अप्रैल द एडिटोरियल हैज बीन कवर्ड. राइट, इवन द रंजन गोगोई सर द एक्स चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैज स्टेटेड दैट इंडियाज जुडिशियल सिस्टम इज सो एक्सपेंसिव दैट द पुअर और द कॉमन मैन कुडंट अफोर्ड इट नाउ, सो इट गोज टू और ही गोज टू लोक अदालत. अब लोक अदालत में किस तरीके के मुद्दे सुलझाए जाते हैं, जो एसेंशियल मुद्दे होते हैं, जैसे हेल्थ का, सैनिटेशन का, पावर का, या बिजली, यू नो द वाटर सप्लाई, या फिर किसी ने चेक पे आपकी सिग्नेचर की हो या वो बाउंस हो गया हो, इस तरीके के. अब चेक बाउंस का केस सिविल मैटर होता है 138B के अंतर्गत, वो कोर्ट में सुना जाता है, आई नो, राइट, बट यहाँ अगेन सम काइंड ऑफ माइन्यूट मिस्टेक्स जहाँ होती है और उसकी वजह से जो चेक बाउंस हो जाते हैं उसकी केस लोक अदालत में भी सुनी जाती है. ठीक है, अब ये समझिए कि दिस लोक अदालत आर नॉट फॉलोइंग द प्रोसीजर ऑफ कोर्ट. ओके, लोक अदालत जो होते हैं वो कोर्ट के प्रोसीजर को फॉलो नहीं करते हैं. और यहाँ आपको देखने को मिलेगा कि द फर्स्ट नेशनल लोक अदालत ऑफ 2021 विल बी हेल्ड ऑन 10th अप्रैल. ओके, एंड नाउ एज ऑफ नाउ लोक अदालत हैव बीन फंक्शनिंग फॉर 38 years. अब ये कब से शुरू हुआ, पहले ये समझिए कि 42nd अमेंडमेंट 1976 जो आया था, है ना, उसके तहत अपने 39A, आर्टिकल 39A हैज बीन इंसर्टेड टू द योर कॉन्स्टिट्यूशन. और 39A इज अ पार्ट ऑफ पार्ट 4, दैट इज डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स ऑफ स्टेट पॉलिसी. राइट, नाउ एज पर कॉन्स्टिट्यूशन डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट पॉलिसीज आर नॉट जस्टिसिएबल इन कोर्ट ऑफ लॉ. आप इनको फोर्सफुली लागू नहीं कर सकते हो. राइट, तो नाउ इट्स ड्यूटी ऑफ गवर्नमेंट टू इम्प्लीमेंट द प्रोविजन्स दैट आर गिवन इन DPSP वाला पार्ट. राइट, अब यहाँ अगर ये आपको समझ में आ गया हो तो यहाँ ये बताया गया है कि लोक अदालत जो है दीज आर रेगुलरली ऑर्गेनाइज टू हेल्प पार्टीज रीच एंड टू कॉम्प्रोमाइज. राइट, अब यहाँ क्या होता है कि जनरली लोक अदालत में कॉम्प्रोमाइजेस करने की कोशिश की जाती है. कई बार ऐसा होता है कि जस्टिस नहीं हो पाती है. इस तरीके के केसेस जैसे मोटर एक्सीडेंट क्लेम्स, डिस्प्यूट्स रिलेटेड टू पब्लिक यूटिलिटी सर्विसेज, या केसेस रिलेटेड टू डिसऑनर ऑफ द चेक, लैंड, लेबर, मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट्स, एक्सेप्ट डाइवोर्स एक्सक्लूसिवली आपके कोर्ट में, फैमिली कोर्ट में ही सुने जाते हैं. द स्टेट लीगल सर्विसेज अथॉरिटीज हैव बीन ऑर्गेनाइजिंग लोक अदालत ऑन डेली, फोर्टनाइटली और मंथली बेसिस. और एक डेटा के अकॉर्डिंग ये बताया गया है कि 2016-22 में अगर हम देखें तो 42,46,415 केसेस वर हर्ड एंड रिजॉल्व बाय लोक अदालत. मतलब बहुत बड़ी संख्या में केसेस यहाँ आते तो है, लेकिन अगेन यहाँ पे ये बताया गया है कि ये जो लोक अदालत है या ये जो डेटा है हमारा नालसा का, इस नालसा के डेटा के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो लोक अदालत ने आज तक के जितने केसेस सेटल किए हैं इसमें बहुत ज़्यादा केसेस जो है वो कॉम्प्रोमाइज किए हुए केसेस हैं. राइट, इसके साथ ही अब ये बताया गया कि ड्यू टू कोविड 19 की वजह से ई लोक अदालत वॉज ऑर्गेनाइज. ई लोक अदालत इज वर्चुअल कोर्ट वॉज ऑर्गेनाइज इन बोथ नेशनल एंड स्टेट लेवल. बट फर्स्ट नेशनल लोक अदालत वॉज से कंडक्टेड बोथ फिजिकली एंड वर्चुअली एंड इट डिस्पोज 10,42,816 केसेस. राइट, बट नाउ अगेन इट सेट जस्टिस चंद्रचूड़ सिंह सर सेज
द ई कमिटी रिसेंटली पब्लिश द ड्राफ्ट फेज 3 ऑफ द ई कोर्ट प्रोजेक्ट, राइट। सो इसमें ये बताया गया है कि वर्चुअली अगर हम ये करना चाह रहे हैं तो आपको ये ध्यान रखना होगा कि इलिटरेसी ऑफ इंडिया इज वेरी हाई, राइट, एंड एवरीबडी कुडंट गेट द एक्सेस टू द कोर्ट। और यहाँ अगर ईजी एक्सेस या फ्री लीगल एड हमें बढ़ानी होगी तो पहले तो अवेयरनेस और इसके साथ ही टेक्नोलॉजी पे हमें काम करना होगा। सो दिस इज व्हाट एंटायर एडिटोरियल, आई होप दिस विल हेल्प यू इन राइटिंग द पेपर। ओके, अगेन इट हैज बीन गिवन दैट सेबी से रिलेटेड ये एडिटोरियल आया हुआ है और यहाँ ये बताया गया है कि द पासिंग अवे ऑफ जीवी रामकृष्णा द फर्स्ट चेयरमैन ऑफ सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज बोर्ड ऑफ इंडिया इन इट्स स्टेचुटरी अवतार इज नॉट एन ओकेजन ऑफ मोर्न बट टू सेलिब्रेट अ लाइफ ऑफ पब्लिक सर्विस दैट वॉज एग्जम्पलरी इन इट्स स्वीप एंड इंसिसिवनेस, राइट। सो ये जो इनकी जो मृत्यु हुई है हाल ही में उनकी वजह से ये एडिटोरियल चर्चा में आता हुआ हमें दिखाई दिया है। फिर से यहाँ पे ये बताया गया है कि सेबी के बारे में ये जो एडिटोरियल है इसमें फिर से ये बताया गया है कि किस तरीके से जो शेयर मार्केट का अप एंड डाउन है या आर्टिफिशियल बबल है इसकी वजह से शेयर मार्केट्स के जो वर्क स्ट्रक्चर है या वर्क ट्रेडिशन है इसको चैलेंज किया जा रहा है। इनके बारे में यहाँ पे बात की जा रही है कि रेगुलेशंस आर नीडेड, राइट। देन ये एक न्यूज है जो कि काफी अच्छी न्यूज मुझे लगी, नो लेस देन 13 मेंबर्स ऑफ ट्रांसजेंडर कमिटी, है ना। सो ट्रांसजेंडर कम्युनिटी हैव बीन सिलेक्टेड रिसेंटली एज कॉन्स्टेबल अंडर छत्तीसगढ़ पुलिस। सो यू कैन सी दिस एज सोशल इंक्लूसिवनेस, यू कैन सी दिस न्यूज एज सोशल इंक्लूसिवनेस, क्योंकि जब आपने देखा कि इतने बड़े बड़े मूवमेंट्स के बाद हमने मेन स्ट्रीम में इन्हें लाने की कोशिश की है तो ये एक मूव जो छत्तीसगढ़ पुलिस का है ये काफी अच्छा यहाँ पे दिखाई दे रहा है। सो एंटायर डिस्कशन अबाउट दिस ट्रांसजेंडर वाला इंक्लूजन इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर योर एग्जाम। और इसमें आपका ये जो पहला पैराग्राफ है ये काफी इंपॉर्टेंट है, ये आपको देखना होगा। ओके, आफ्टर दैट चाइना इज कैपेबल ऑफ लॉन्चिंग साइबर अटैक। सो आई टोल्ड यू कि वाइल टॉकिंग ऑन अफगानिस्तान, है ना, जब हम अफगानिस्तान पे चर्चा कर रहे हैं, हमारे स्टेटमेंट्स दे रहे हैं और रशिया के साथ कॉर्डियल रिलेशनशिप बनाने की कोशिश कर रहे हैं सिंस थ्री डेज वी आर एक्सपीरियंसिंग द एडिटोरियल ऑन दिस रशिया एंड इंडिया रिलेशनशिप, तब आपको ये भी ध्यान रखना होगा कि चाइना ऑल्सो हैव केप्ट एन आई ऑन इंडियाज मोमेंट, है ना। और इसमें अगर साइबर अटैक होता है तो इंडिया के पास इतनी एडवांस टेक्नोलॉजी नहीं है कि वी कुड सर्वाइव द अटैक, राइट। इसके साथ ही ये बताया गया, मैंने आपको बताया कि आज के पूरे न्यूज़पेपर में 4 से 5 बार ये अपील की गई है कि मास्क जरूरी है, COVID-19 के बारे में अवेयरनेस देने की बात की गई है। यहाँ पे ये बताया गया है कि इवन मास्क इज इम्पॉर्टेंट और मैंडेटरी इफ अ पर्सन ड्राइविंग अलोन, मतलब यहाँ पे ये बताया गया है कि मास्क अगर आप अकेले भी गाड़ी चला रहे हो तो भी जरूरी है, राइट। सो COVID-19 का जो संकट है वो गहराता हुआ हमें नजर आया और यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने भी इसकी बात की है। और यहाँ अगेन आई टोल्ड यू कि रशिया टू सप्लाई मिलिट्री आर्म्स और मिलिट्री गियर टू पाकिस्तान, अब अगर रशिया इज अ लार्जेस्ट एक्सपोर्टर टू इंडिया फॉर डिफेंस टूल्स और रशिया ने पाकिस्तान को सेम टूल्स डिलीवर किए तो फिर थोड़ी सी हमारी डिफेंस स्ट्रेटेजी अफेक्ट हो सकती है और इसमें अब इंडिया का मूव क्या होगा ये हमें देखने की जरूरत होगी। फिर से रशिया और इंडिया का रिलेशनशिप जो है जो कि कॉर्डियल होता हुआ अब दिखाई दे रहा है, कहीं वो संकट में ना आ जाए, ये है इस पूरे न्यूज का थीम। इसके बाद RBI एक्सटेंड्स द फ्रेश सपोर्ट ऑफ 50,000 crore टू नाबार्ड। आई टोल्ड यू एग्रीकल्चर सेक्टर इन COVID-19 शोज द पॉजिटिव ग्रोथ और इवन 3% का सरप्लस ग्रोथ अकेले एग्रीकल्चर सेक्टर में ही देखने को मिला था। सो कैपिटल फॉर्मेशन फॉर द एक्सेलरेशन ऑफ एग्रीकल्चर इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एंड फॉर दैट मैटर RBI एक्सटेंड्स द असिस्टेंस ऑफ 50,000 crore टू लिक्विडेट द एग्रीकल्चर सेक्टर और इसकी वजह से नाबार्ड को ये मदद मिली हुई है, राइट। सो आपको यहाँ पे ध्यान ये रखना होगा कि नाबार्ड का एस्टेब्लिशमेंट, इसके साथ ही जो लिक्विडिटी फैसिलिटी मिल रही है इसके बारे में, जो छोटी छोटी चीजें यहाँ दी है जैसे CDBI के बारे में या NBFC के बारे में, वी ऑलरेडी हैव डिस्कस्ड अबाउट दिस इन आर सेशंस, राइट। So this is the news and thank you for watching the video guys, thank you for giving me your time,
स्टे कनेक्टेड, स्टे ट्यून एंड स्टे होम. या एंड COVID-19 इज वेरी वेरी डेंजरस, इट हैज़ बीन आउटब्रेक इन इंडिया. सो जरूरत ना होने पर बाहर ना निकले, मास्क का यूज करें, अपना और अपने घर वालों का ख्याल रखें. बाकी आप अपने ओपिनियन, आपके जो भी क्वेश्चंस है वो ज्ञानदीप के ईमेल आईडी पे पूछ सकते हैं. आई विल रिप्लाई यू ऑन दैट. थैंक यू सो मच. हैव अ गुड डे अहेड. Institution for civil services preparation. Join us online to get most enriching experience from best faculty with excellent notes and specially designed courses. To join the batch, download Nandi Pius Academy app from Google Play Store. For more information, contact 9511 280 465.